सेट करते हैं। तो सबसे पहले आपको सेटिंग में आना है। इसमें 2-3 वे हैं, जैसे हम लोग वीडियो यहाँ पे रिंगटोन बना सकते हैं वहाँ पे। तो सेटिंग में जाना है आपको, साउंड में आना है। साउंड के बाद कौन से सिम पे आपको सेट करना, मतलब सिम 1 या सिम 2, तो दोनों में से कोई भी एक चूज़ कर लीजिए। ठीक है, तो मैं यहाँ पे जैसे ये वाला हो गया, नन चाहिए तो नन। म्यूजिक ऑन स्टोरेज, म्यूजिक ऑन स्टोरेज मतलब कुछ अलग से अगर आपको सेट करना है, आपके खुद का सॉन्ग है तो वो भी आप सेट कर सकते हो। तो जैसे अभी मैं यहाँ पे फेडेड का है मेरे पास, एलन वॉलकर, यहाँ से सेट कर देना है और ये आपका सिम 1 के लिए सेट हो गया। सेम हम लोग सिम 2 के लिए भी करेंगे। म्यूजिक पे जाना है तो आप एक्सटर्नल डिवाइस पे जाइए, आपको जो आपका सिम कार्ड है वहाँ पे, और सेम आप सॉन्ग को सिलेक्ट करिए जो भी रहेगा आपका। ठीक है, तो मैं सर्च कर लेता हूँ, मेरा फेडेड का आया, सिलेक्ट कर लेना है। ये तो पहला वाला वे हमारे पास। दूसरा वाला वे रहेगा हमारे पास, जैसे कोई म्यूजिक को अगर सेट करना है मुझे रिंगटोन। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, म्यूजिक पे आएंगे। अभी कोई भी म्यूजिक प्ले करना रहेगा तो पहले प्ले करके आपको दिखा देता हूँ मैं। ठीक है, तो ब्रोकन एंजल का ये सॉन्ग में प्ले करता हूँ और इसको तो ये 2 वे होते हैं हमारे पास रिंगटोन सेट करने के लिए। ये दोनों वे से आप सेट कर सकते हो। तीसरा वाला रहेगा आपका, फाइल में जाना है। यहाँ पे भी आपको म्यूजिक, जो आपका म्यूजिक रहेगा वहाँ से कोई भी एक चूज़ कर लीजिए। ठीक है, ये वाला वजह तुम हो, सेम वैसे आप इसको भी कर सकते हो। जैसे आपको वहाँ पे सर्च करके आप प्ले करके कर सकते हो, यहाँ पे ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं है तो आप डायरेक्टली वहाँ से कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे ठीक है, ये देखिए यहाँ पे सेट हो गया। प्ले के बाहर